क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जब आप बहुत ज़ोर से यौन करते हैं या आभासी लेते हैं, तो आँखों में पानी आने लगता है? और ये क्यों होता है? ये होता है लैक्रिमल ग्लैंड की वजह से। ये आपकी आँखों का नेचुरल टियर ग्लैंड है। जब आप आभासी लेते हैं या यौन करते हैं, फेस और जॉ के मसल्स स्ट्रेच होते हैं और टियर डक्ट्स पर प्रेशर पड़ता है। इस वजह से आँखों से पानी निकलता है और आँखें मॉइस्चराइज़्ड रहती हैं। और कभी-कभी नेज़ल पैसेज का प्रेशर भी इस प्रोसेस को और एनहांस करता है। तो याद रखें, आभासी लेते वक़्त आँखों से पानी आना बिल्कुल नॉर्मल है और ये हेल्दी बॉडी का रिस्पॉन्स है। एंड एज़ ऑलवेज़ स्टे हैप्पी एंड हेल्दी।